हेलो, राधे राधे सभी को, सुप्रभातम। तो नहा धो के रेडी हो चुके हैं, चलते हैं फिर संध्या के लिए। तो संध्या वंदन करने से पूर्व अपना तिलक स्वरूप कर रहे हैं। देखिए आप सभी लोग, तिलक करने के बाद संध्या करते हैं। ये हमारे भ्राता बैठे हुए हैं संध्या के लिए, उधर गुरुजी बैठे हुए हैं संध्या के लिए। संध्या आदि करने के बाद फिर चलते हैं आगे क्या होता है, तो आप सभी देखते रहिए। रेडी है गुरुजी, आइए। आलू कटिंग हो रहा है, दूध गर्म हो रहा है। आप क्या कहना चाहते हैं हमारे ऑडियंस को? आप कुछ कहना चाहते हैं हमारे ऑडियंस को? अब मैं पूड़ी बना के खिलाने चाह रहा हूँ गुरु लोग को। पूड़ी बना के खिलाना चाह रहा हूँ। अभी मैं आटा लगाने जा रहा हूँ। मैं ये किस चीज का आटा है? ये फापर का आटा है, फापर का। फापर रोटी खाएंगे हम आज। आप कुछ नहीं कहेंगे? आपका नाम क्या है? के? कमल काफले। आप यहाँ क्या करते हैं? पाठ करते हैं। और कितने दिनों से रह रहे हैं आप इस गुरुकुल में? इस गुरुकुल में 2 वर्ष हो गए। 2 वर्ष हो गए। तो कुछ सुनाना चाहते हैं आप हमारे ऑडियंस को? कुछ मंत्र वगैरह कुछ सुना दीजिए, सुना दीजिए। कोई श्लोक सुना दीजिए, कोई मंत्र सुना दीजिए। बस हो गया, और कुछ नहीं? चलिए ठीक है, राधे राधे। और चाहेंगे? लाइक सब्सक्राइब शेयर करो इस वीडियो को, आगे बढ़ाओ। अच्छा, फिर दोस्तों हम आ चुके हैं पाठ के लिए। तो यहाँ पर हमारे बाहर से यजमान जी आए हुए हैं, तो आज इनका अभिषेक होने वाला है। तो आज का जो अभिषेक है वो, आज की पूजा जो है इनके लिए कराई जाएगी। तो उसके बाद यहाँ पर एक बटुक ब्राह्मण मिल गए, वो कह रहे हैं हमारा वीडियो बनाओ, तो हमने उनका वीडियो बनाया। देखिए, मेरो नाम शुभम तथा सबै भक्तजनहरूलाई मेरो प्रणाम स्वीकार गर्नुहोस्। म यहाँ एउटा श्लोक भन्न गइरहेको छु, संस्कृत भाषामा एउटा श्लोक। ओम धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सवः मामका पाण्डवा सैव किमकुर्वन्तु सञ्जयः। संजय उवाच दृष्टातो पाण्डवानेकं व्यूढं दुर्योधनस्तदा आचार्यमुपसंगम्य राजा वचनमब्रवीत्। फिर बनता शुरू हो गया हमारा शुल्पहार का टाइम। तो आज के शुल्पहार में क्या क्या बना है देखिए आप सभी लोग। तो फल हैं, केला हैं, केले के चिप्स हैं, आलू हैं, दुग्ध भी है, ये ब्राह्मण दिखा रहे हैं, और पूड़ी भी है, जो फलाहार में खाई जाती है वो पूड़ी है। फिर फलाहार इत्यादि करने के बाद हम पाठ में गए। पाठ करने के बाद फिर आ चुके हैं हम आराम करने के लिए अपने मित्रों के साथ। फिर शाम हो गई, फिर आरती में चलते हैं। यहाँ पर आरती चल रही है। आरती समाप्त होने के बाद सभी भक्तों को आरती दी जा रही है। देखिए, सुंदर दर्शन करिए शंकर जी के।
यहाँ पर शिव परिवार के दर्शन करिए, ये है। और कमेंट भी करिए हर हर महादेव, राधे राधे। वीडियो शेयर करिए सभी लोग। इधर देखिए आरती इत्यादि प्रसाद आदि वितरण हो रहा है। फिर उसके बाद भोजन इत्यादि करने के बाद शाम हो चुकी है। तो गाइस ब्लॉग को आज यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आपको ये पसंद वीडियो आई होगी। तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें। राधे राधे, शुभ रात्रि।